रेल सफर के दौरान होने वाले अनाउंसमेंट में हम अक्सर स्टेशनों के नाम सुनते हैं। भारतीय रेलवे के कुछ स्टेशनों के नाम के आगे टर्मिनस लगा होता है। इसकी वजह उन स्टेशनों की खास लोकेशन है। भारत में कुल 7000 से अधिक स्टेशन है और इन्हें 4 हिस्सों में बांटा गया है। नंबर 1 सेंट्रल, नंबर 2 टर्मिनस, नंबर 3 जंक्शन और नंबर 4 रेलवे स्टेशन। आपने कभी सोचा है कि नाम का ये अंतर आखिर क्यों है? आइए टर्मिनस के बारे में जानते हैं। बड़ी अमेजिंग सी जानकारी देंगे। चैनल को फॉलो और सब्सक्राइब जरूर कर दें। जिस स्टेशन पर ट्रेन सिर्फ एक ही दिशा में जा सकती है, यानी जहां आकर रेल की पटरियां खत्म हो जाती है, उसे टर्मिनस कहते हैं। ट्रेन को उसी दिशा में जाना पड़ता है जहां से वह आई है। देश के कुछ प्रमुख टर्मिनस: नंबर 1 बांद्रा टर्मिनस, नंबर 2 हावड़ा टर्मिनस, नंबर 3 भावनगर टर्मिनस, नंबर 4 छत्रपति शिवाजी टर्मिनस, नंबर 5 कोच्चिन हार्बर टर्मिनस और नंबर 5 लोकमान्य तिलक टर्मिनस।